بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده बसमिल्लर नहमदूनसली रसूल करीम अमैकुम प्यारे दोस्तों में नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सजाद है और सिलसिले सरतुल नबी अलैहि वसल्लम की इस वीडियो में मैं आपके सामने हज़रत आदम से लेकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सरवर कौन खातम-ul-अम्बिया खातम्बिया सरकार अलैहि वसल्लम का शदर नसब बग़ैर किसी मुबालगे के तफसील से बयान करूँगा दो हजरत आदम सलाम तक नबी करीम वसल्लम के सिलसिला नसब को तीन हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है इनमें पहला हिस्सा हजरत आदम से हज़रत इब्राहीम तक है दूसरा हिस्सा इब्राहीम से लेकर अदनानी अरबों के जद्द अमजद अदनान तक है जबकि तीसरा हिस्सा अदनान से लेकर रसूल अल्लाह वसल्लम तक है दोस्तों हकीकत और असल बात यह है कि पहले दो हिस्सों से मुतलक असल शजरा सिर्फ़ अल्लाह ही को मालूम है और अगर आपने यह कहीं पढ़ा या सुना है तो वह सब मुख्तलिफ तखमीने और अंदाजे हैं लिहाजा उनके मुतल ये गुमान रखना सही नहीं कि ये शक व शुबह से पाक है चनाचा पहला हिस्सा यानी हजरत आदम से हजरत इब्राहीम तक का नसब नामा अहल किताब की कुतुब में बमा उनकी उम्रों के तस्ह के साथ मौजूद है और यकीन इसमें गलतियों की गुंजाइश है जबकि दूसरे हिस्से के बारे में अहल सीर में बहुत अख्तिलाफ है और मुख्तलफ लोगों ने मुख्तलफ तरीके से बयान भी किया है इमामालिक रदनान से ऊपर नसब बयान करने को मकरूज समझते थे इसी तरह हवारी रसूल हजरत ज़ुबैर बिन आवा रजी अल्लाह अन के बेटे और मदीना के साथ मशहूर फ़कहा और कुब्बार तबैयन में से एक और बिन जुबैर रहमतुल्लाह रहामतल से भी मनकूल है कि हमने ऐसा कोई नसब दाँ नहीं पाया जो अदनान से इस्माइल सलाम तक का नसब सही तौर तो पर जानता हो जबकि तीसरे हिस्से के बारे में बिला शक् व शुबा तमाम अहल सिर और माहरीन अंसाब का इतफ़ाक़ है और ये हिस्सा रोज़े रोशन की तरह वाज है रसूल सल्ला व्ल् ख़ुद भी अपना नसब सिर्फ अदनान तक ही जिक्र फरमाते तो शुरू करते हैं हजरत आदम से दोस्तों अगरचे हज़रत आदम से लेकर अबुल अबिया हज़रत इब्राहिम इब्राहीम तक का नसब मैं इब्राहिम आसमाम के शजरा नसब वाली वीडियो में तफसील के साथ अर्ज कर चुका हूँ जिसके लिंक के लिए आप ऊपर मौजूद आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं लेकिन फिर भी यहाँ तक मील की गर्ज से मुख्तसर तौर पर इसे आपके सामने अर्ज कर देता हूँ नबी करीम सल्ला वसल्लम हजरत आदम सलाम के बेटे और अल्लाह के नबी हजरत सलाम की औलाद में मबूस हुए हजरत सलाम के बेटों में आप अनोश अनोश के बेटों में कीनान कीनान के बेटों में महलाईल महलाइल के बेटे यारद और यारिद के बेटे उखनू की औलाद में मबूस फरमाए गए यही उखनू हजरत इदरीसम है जिनका नाम तो में उखनू जिक्र किया गया है इबन साक रमोतल ने लिखा है कि दुनिया का पहला शख्स जिसने क़लम के साथ लिखा वो हजरत इदरीसलम है नीज सही बुखारी और मुसलिम में है कि महराज की रात रसूल अक्रम सम का आसमानों से गुजर हुआ तो हज़रत इदरीसम चौथे आसमान पर मौजूद थे आप हजरत आदम की छठी नस्ल हैं और आपकी उम्र 308 साल होने तक हजरत आदम दुनिया में मौजूद रहे हजरत इदरीसम के बेटों में मतशालिफ थे और इनके बेटे लामिक और लामिक के बेटों में आदम सानी हजरत नू आम थे तूफ़ान नू के बाद आपल की नस्ल ही दुनिया में बाकी रही आपके बेटों में साम हाम और याफिस थे इनमें साम अरबों के अमजद हैं याफिस यूनानियों के और हाम हबशियों के साम के बेटे अरफात से शालख पैदा हुए और शालह के बेटे आबिर थे और बहुत से उलमा के मुताबिक यही हजरत हूद्लम थे जो कौम आद की तरफ मबूज फरमाए गए तोरात में इनका नाम आबिर जिक्र किया गया है जबकि बाज़ महरखीन के मुताबिक हज़रतूद्लाम का शजर नस्ब आद बिन इरम बिन शाम से मिलता है और ये आबिर हज़रतूद्लाम के अलावा कोई और हैं वहम दोस्तों आबिर के बेटे फ़ालक या फ़ालख़ थे इनके बेटे अरहू या राऊ थे अरहू के बेटे शाहरुख शाहरुख के बेटे नाहूर और नाहूर के बेटे तारह थे जो हज़रत इब्राहीम के वालद थे कुरान पक में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र फरमाया गया है आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और हालात व असफार पर मैं अलग से वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक आप ऊपर देख सकते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद कमो बेश तमाम अम्बिया आप ही की नस्ल में मबूस फरमाए गए जिनमें एक तरफ बनी इसराइल है जो आपके पोते हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की नस्ल है जबकि दूसरी तरफ बनी इस्माइल हैं जो हज़रत इस्माईल आम की औलाद है तो यहाँ तक आप के शर नसब का एक हिस्सा मुकम्मल हुआ ये बात कतई और तय है कि आप वसल्लम हज़रत इब्राहीम के बेटे हजरत इस्माइल आम की औलाद हैं लेकिन इनके बेटे नाबिद की औलाद में हैं यादार की इसमें बहर अख्तलाफ़ है लेकिन जमूर के मुताबिक आप सल्ह वम इनके बेटे कदार की नस्ल है हजरत इसमा और उनकी औलाद की मुख्तसर हालत ज़िंदगी पर भी मेरी एक वीडियो मौजूद है जिसका लिंक आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं दोस्तों जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि हजरत इसमाईलम से लेकर अदनान तक का नसब इख्तलाफ से भरपूर है और सही तौर पर महफूज नहीं लिहाजा मैं आपके जहनों को इसमें उलझाए बगैर शजर नसब के इस दूसरे हिस्से को हजफ़ कर देना ही मुनासिब समझता हूँ तो अब हम आते हैं शजर नसब के तीसरे और आखिरी हिस्से की तरफ जो बिल्कुल साफ़ शफाफ और इख्तिला से पाक है तो सो अदनान बिला अख्तिलाफ़ हजरत इस्माईल आम की नसल से हैं और तमाम अदनानी या हिजाजी अरबों के जद्दमजद हैं लेकिन आपके और इस्माईलम के दरियान कितने वादे हैं इसमें बहुत इख्तिलाफ़ है। हैं बा के मुताबिक चालीस पुशते हैं बास के मुताबिक तीस पुशतें हैं जबकि बीस पंद्रह और दस से नीचे के भी कायल मौजूद हैं वल्लम और रोज़ुलूफ के सुहेली रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि अदनान से इसमाइल सलाम तक की पुश्तों का फ़ासला यकीनन दस बीस से कहीं ज़्यादा है क्योंकि बख्त नसर ने जब अलकुदस पर हमला किया तो उस वक्त अदनान के बेटे माद की उम्र बारह साल थी और बख्त नसर का ज़माना हज़रत ईसी से तकरीबन छः सौ साल पहले का है जबकि हज़रत इस्मा का ज़माना तकरीबन दो हज़ार साल कबल मसीह का है इस तरह दोनों के दरमियान तेरह या चौदह सौ साल बनते हैं बाकी अल्लाह बेहतर जानता है दो सौ अदनान के बेटों में मात थे जिनकी कुत अबू खजा थी मात के बेटों में नज़ार थे अदनानी कबाइल की दो बड़ी शाखें रबिया और मज़र हैं जो इन्हीं के बेटे थे मुजर के बेटे इलियास थे जो कबाइल ख़िदफ़ या इलियासी कबाइल के जद्द आला हैं इलियास बिन मुजर के बेटों में मुद्रिका मुद्रिका के बेटे खुजैमा और खुजैमा के बेटे किनाना थे जिनसे बनु किनाना मशहूर हुए किनाना की औलाद में नजर बिन किनाना थे जो कबीले कुरैश के जद्द आला हैं इनका असल नाम कैस था और ये रसूल अल्लाह वसल्लम के बारहवें जद थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि हम नज़र बिन कनाना की औलाद हैं दोस्तों नजर बिन कनाना तो के बेटों में मालिक थे और मालिक के बेटे फ़हर थे बाज़ मौरकिन के मुताबिक फ़हर बिन मालिक ही कुरैश थे और सिर्फ इन्हीं की औलाद कुरैशी है कबीले कुरैश को तफसील से जानने के लिए आप मेरी इस वीडियो को मुलायजा कर सकते हैं फहर बिन मालिक के एक बेटे गालिब थे गालिब के बेटे लुई और लोई के बेटे काब थे काब की कुत अबू हुसैस थी हजरत उम्र फ़ारूक रजील् ताली अम का शदर नसब इन्हीं पर आकर आप सल्लल्लाहु सल्लाह वसल्लम के शजरे से मिलता है इनके बेटों में मुर्रा थे और मुर्रा के बेटे किलाब थे किलाब के दो बेटे हुए जिनके नाम जहरा और कुसई थे इन में जहरा बिन किलाब नबी करीम सल्लाह वसलम की वालदा आमना बिनते वहाब के जद्द अला है यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले नसब माँ बाप दोनों की तरफ से किलाब बिन मुर्र पर मिल जाता है किलाब के दूसरे बेटे खुसई बिन किलाब जिन्हें कुरैश अल अासवर भी कहा जाता है वो शख्स है जिसने मक्का से बनु खुजा को निकाला और ख़ुद मक्का की हुक्मरानी संभाली इसका असल नाम जैद था काबा की तवलियत और मक्का की हुकूमत हासिल करने पर कुई ने कुरैश को तमाम अतराफ़ से बुलाकर मक्का में आबाद किया और इसकी मुख्तलिफ शाखों में मुख्तलिफ मुनासिब तफवीज़ किए ये कुरैश के पहले सरदार थे इनके बाद कुरैश की रियासत इनके बेटे अब्द मनाफ ने हासिल की जिसका असल नाम मुगीरा था अब्द मनाफ के बेटों में हाशिम थे जिनका असल नाम अमर था और अब्द मनाफ के बाद कुरैश की सरदारी इन्हीं के हाथ में आई ये शदीद क़ाहत वाले साल में फ़लस्ती गए और वहाँ से आटा ऊंटों पर लदवा कर मक्का लाए इसकी रोटियां पकवाई और फिर उनसे सुरीद तैयार करके मक्का वालों को खूब पेट भर कर खाना खिलाया जिसके बाद इनका लकब हाशिम पड़ गया जिसका माना है सुरीद या रोटी का चूरा बनाने वाला ये तजारत के लिए शाम जाया करते थे इसी तरह के एक सफ़र में इनकी मुलाकात यसरप के एक मेले में कबीले खजरत की शाख बनू नजार की एक औरत सलमा से गई इनकी ख्वाहिश पर सलमा ने इनसे निकाह कर लिया और शादी के बाद शाम चले गए और वहीं इनकी वफात फलस्तीन के शहर गज़ा में हुई जो बाद में इनकी नस्बत से गजा हाशिम के नाम से मशहूर हो गया सलमा से इनका एक बेटा शैबा पैदा हुआ जिसने आठ बरस यसरब में परवरिश पाई फिर हाशिम के भाई मुत्तलिब जो हाशिम के बाद कुरैश के सरदार हुए अपने भतीजे को मक्का ले आए मक्के वालों ने जब पहले पहल शैबा को देखा तो कहा अब्दुल मुत्तलिब यानी मुत्तलिब का गुलाम है जिस पर मुत्तलिब ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं बल्कि ये मेरे भाई हाशिम का बेटा है बहरहाल शैबा मुत्तलिब के नाम से मशहूर हो गया यही अब्दुल मुत्तलिब नबी करीम अलैहि वसल्लम के दादा थे मुत्तलिब की वफाद के बाद ये कुरैश के चौथे सरदार बने इनका सबसे बड़ा कारनामा यह है कि चाहे जमजम जो एक मुद्दत पहले रेत से अटकर गुम हो गया था इन्होंने उसका पता लगाया और खुदवा कर नए सिरे से जारी किया मजीद ये कि इन्होंने मन्नत मानी थी कि अपने दस बेटों को अपने सामने जवान देख लेंगे तो एक बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान कर देंगे ये आरज़ू अल्लाह ने पूरी कर दी तो दस बेटों को लेकर काबा आए और कोरा डाला जो इनके बेटे अब्दुल्ला के नाम निकला इस पर अब्दुल्ला की बहने रोने लगीं कि इनके बदले दस ऊंट कुरबान कर दीजिए कुरा दोबारा डाला गया मगर फिर अब्दुल्ला के नाम निकला अब्दुल मुत्तलिब दस ऊंट बढ़ाते गए यहाँ तक कि सौ ऊंटों पर पहुँच कर क़ुरा ऊंटों के नाम निकला इस तरह सौ ऊंट कुर्बान करने पर अब्दुल्ला की जान बच गई उसके बाद अब्दुल मुत्तलिब को अब्दुल्ला की शादी की फ़िक्र हुई चुनाचे बनु जहरा के सरदार वहब बिन आब्द मनाफ की साहबजादी आमना से इनकी शादी कर दी एक रिवायत के मुताबिक शादी के वक्त अब्दुल्ला की उम्र सत्रह या अठारह बरस थी शादी के कुछ अरसे बाद ये तजारत के लिए शाम गए और वापसी पर यसरब में बीमार होकर फौत हो गए अब्दुल्ला की वफात के एक माह बाद नौ रबी अलवल ब मुताबिक बाईस अप्रैल सन पाँच सौ इकहत्तर ईस्वी और वाक फील के पचास दिन बाद पीर के दिन सुबह के वक्त दिन का उजाला होने के साथ आफ्ताब हिदायत आमना के लाल अब्दुल्ला के दुर्र यतीम पैकर हुसन व जमाल वजह कायनात इमामुल अंबिया हबीब किबरिया और ख़ातम्नबी जीन महमदरसूल सल्लासम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुलमतलब इस दुनिया में जलवा अफरोज़ हुए उस वक्त नौशेरवान की तख्त नशीनी का चालीसवा साल था आपकी विलादत के वक्त इवान किसरा लरस उठा और उसके चौदह कंगरे गिर गए फारसीों का आतिश कदा जो एक हज़ार साल से मुसलसल गर्म था ठंडा हो गया नीस इसके अलावा और भी कई मौजूद जहूर पजीर हुए जो मुस्तकिल एक अलग मौजू है दोस्तों इसके साथ ही रसूल सल्ला वसलम का सिलसिला नसब इख्ताम को पहुँचा उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लामक वरह वक्